वो फूल जो 10 साल बाद किताब में मिला, आज सुबह मेरी पुरानी किताब के अंदर एक ताजा फूल मिला। हालांकि वो किताब 10 साल से बंद थी। फूल के साथ एक पर्ची थी। ये वही खुशबू है जिसे तुमने कभी मेरी आखिरी मुलाकात में पहचाना था। मैंने सुबह किताबों की अलमारी साफ करने का फैसला किया। एक पुरानी किताब निकाली। इस किताब को मैंने शायद 10 साल से नहीं खोला था। जैसे ही किताब खोली एक फूल मेरी गोद में आ गिरा। मैं हैरान रह गया। फूल बालकल ताजा था। इसमें खुशबू थी 10 साल बंद रहने वाली किताब में ताजा फूल कैसे आ सकता था। मैंने फूल उठाया। इसके नीचे एक छोटी सी पर्ची थी। मैंने खोली। इस पर लिखा था, ये वही खुशबू है जिसे तुमने कभी मेरी आखिरी मुलाकात में पहचाना था। मेरा दिल अचानक तेज धड़कने लगा, क्योंकि मैं जानता था ये खुशबू किसकी थी। मखड़ा पुराने सफ़हों में फूल मिला, फिर तेरा चेहरा याद आया। 10 बरस की खामोशी ने आज मुझे फिर तुझ तक बुलाया। वही खुशबू, वही एहसास, दिल ने फिर तेरा नाम लिया। मैंने किताब दोबारा खोली। फूल के नीचे एक और छोटा सा कागज था। इस पर सिर्फ एक जगह लिखी थी, पुराना बाग। हे आखिरी मुलाकात 10 साल पहले हम इसी बाग में मिले थे। वो सफेद लिबास पहने हुए थी। उसके हाथ में एक छोटा सा फूल था। मैंने पूछा, ये कौन सा फूल है? वो मुस्कुराई। पहचानो। मैंने फूल करीब किया। इसकी खुशबू बहुत नरम थी। मैंने कहा, ये खुशबू मैंने पहले कभी नहीं सूंघी। वो हंसकर बोली, तो आज याद रखना। मैंने पूछा, क्यों? वो बोली, शायद कल मैं यहाँ ना हूँ। मैं खामोश हो गया। जुदाई इस दिन इसने मुझे बताया था कि उसे दूसरे शहर जाना पड़ेगा। मैंने कहा, मैं तुम्हारे साथ चलूंगा। वो बोली, नहीं। मुझे खुद ये सफर करना होगा। मैंने पूछा, कब वापस आओगी? इसने कोई जवाब नहीं दिया। सिर्फ वो फूल मेरे हाथ में रख दिया। ऐसे संभाल कर रखना। मैंने कहा, ये तो मुरझा जाएगा। वो मुस्कुराई। फूल मुरझा जाता है। याद नहीं। फिर वो चली गई और मैं वो फूल इसी किताब के अंदर रख दिया। मगर मुझे याद नहीं था कि किताब कहाँ चली गई। आज अब 10 साल बाद वही फूल मेरे सामने था। ताजा, खुशबूदार, जैसे वक्त ने उसे छुआ ही न हो। मैंने पर्ची दोबारा पढ़ी। ये वही खुशबू है जिसे तुमने कभी मेरी आखिरी मुलाकात में पहचाना था। नीचे एक और जुमला था, अगर तुम्हें खुशबू याद है तो रास्ता भी याद होगा। मैंने किताब बंद की और फौरन पुराने बाग की तरफ चल पड़ा। फिर पुराना बाग पहले से बहुत बदल गया था। दरख्त बड़े हो चुके थे।
रास्ते नए बन गए थे, मगर एक चीज वही थी, वो पुरानी बेंच। मैं जिसके करीब गया वहाँ एक छोटा सा नंबर रखा था, मैंने खोला अंदर एक खत था। मैंने पढ़ा, अगर तुम यहाँ तक पहुँच गए हो, तुम मुझे यकीन है तुमने मुझे भुलाया नहीं। मेरी आंखों में आंसू आ गए। खत के आखिर में लिखा था, मुझे 80 बाग के दूसरे दरवाजे पर तलाश करना। मैं दूसरे दरवाजे की तरफ गया, वहाँ एक औरत खड़ी थी, मेरा कदम रुक गया। वो मरी वो थी 10 साल बाद, वही आंखें, वही मुस्कुराहट, बस चेहरे पर मक्की कुछ खामोशियाँ थी। इसने आहिस्ता से पूछा, फूल मिल गया। मैंने उसे दिखाया, ये कैसे? वो मुस्कुराई। मैंने किताब तुम्हारे घर वापस पहुंचाई थी। वो फूल जो 10 साल बाद किताब में मिला। आज सुबह मेरी पुरानी किताब के अंदर एक ताजा फूल मिला। हालांकि वो किताब 10 साल से बंद थी, फूल के साथ एक पर्ची थी। ये वही खुशबू है जिसे तुमने कभी मेरी आखिरी मुलाकात में पहचाना था। मैंने सुबह किताबों की अलमारी साफ करने का फैसला किया। एक पुरानी किताब निकाली, इस किताब को मैंने शायद 10 साल से नहीं खोला था। जैसे ही किताब खोली, एक फूल मेरी गोद में आ गिरा। मैं हैरान रह गया, फूल बालकल ताजा था, इसमें खुशबू थी। 10 साल बंद रहने वाली किताब में ताजा फूल कैसे आ सकता था? मैंने फूल उठाया, इसके नीचे एक छोटी सी पर्ची थी। मैंने खोली, इस पर लिखा था, ये वही खुशबू है जिसे तुमने कभी मेरी आखिरी मुलाकात में पहचाना था। मेरा दिल अचानक तेज धड़कने लगा, क्योंकि मैं जानता था ये खुशबू किसकी थी। मखड़ा पुराने सफ़हों में फूल मिला, फिर तेरा चेहरा याद आया। 10 बरस की खामोशी ने आज मुझे फिर तुझ तक बुलाया। वही खुशबू, वही एहसास, दिल ने फिर तेरा नाम लिया। मैंने किताब दोबारा खोली, फूल के नीचे एक और छोटा सा कागज था। इस पर सिर्फ एक जगह लिखी थी, पुराना बाग। हे आखिरी मुलाकात, 10 साल पहले हम इसी बाग में मिले थे। वो सफेद लिबास पहने हुए थी, उसके हाथ में एक छोटा सा फूल था। मैंने पूछा, ये कौन सा फूल है? वो मुस्कुराई। पहचानो, मैंने फूल करीब किया, इसकी खुशबू बहुत नरम थी। मैंने कहा, ये खुशबू मैंने पहले कभी नहीं सूंघी। वो हंसकर बोली, तो आज याद रखना। मैंने पूछा, क्यों? वो बोली, शायद कल मैं यहाँ ना हूँ। मैं खामोश हो गया। जुदाई इस दिन इसने मुझे बताया था कि उसे दूसरे शहर जाना पड़ेगा। मैंने कहा, मैं तुम्हारे साथ चलूंगा। वो बोली, नहीं। मुझे खुद ये सफर करना होगा। मैंने पूछा, कब वापस आओगी? इसने कोई जवाब नहीं दिया। सिर्फ वो फूल मेरे हाथ
में रख दिया। ऐसे संभाल कर रखना, मैंने कहा ये तो मुरझा जाएगा। वो मुस्कुराई, फूल मरझा जाता है, याद नहीं। फिर वो चली गई और मैं वो फूल इसी किताब के अंदर रख दिया। मगर मुझे याद नहीं था ये किताब कहाँ चली गई। आज अब 10 साल बाद वही फूल मेरे सामने था, ताजा खुशबूदार, जैसे वक्त ने उसे छुआ ही न हो। मैंने पर्ची दोबारा पढ़ी, ये वही खुशबू है जिसे तुमने कभी मेरी आखिरी मुलाकात में पहचाना था। नीचे एक और जुमला था, अगर तुम्हें खुशबू याद है तो रास्ता भी याद होगा। मैंने किताब बंद की और फौरन पुराने बाग की तरफ चल पड़ा। हीर पुराना बाग पहले से बहुत बदल गया था। दरख्त बड़े हो चुके थे, रास्ते नए बन गए थे, मगर एक चीज वही थी, वो पुरानी बेंच। मैं जिसके करीब गया, वहाँ एक छोटा सा नवा रखा था। मैंने खोला, अंदर एक खत था। मैंने पढ़ा, अगर तुम यहाँ तक पहुँच गए हो तुम मुझे यकीन है तुमने मुझे भुलाया नहीं। मेरी आंखों में आंसू आ गए। खत के आखिर में लिखा था, मुझे 80 बाग के दूसरे दरवाजे पर तलाश करना। मैं दूसरे दरवाजे की तरफ गया। वहाँ एक औरत खड़ी थी, मेरा कदम रुक गया। वो मड़ी, वो थी 10 साल बाद, वही आंखें, वही मुस्कुराहट, बस चेहरे पर मक्की कुछ खामोशियाँ थी। इसने आहिस्ता से पूछा, फूल मिल गया। मैंने उसे दिखाया। ये कैसे? वो मुस्कुराई। मैंने किताब तुम्हारे घर वापस पहुंचाई थी। वो फूल जो 10 साल बाद किताब में मिला। आज सुबह मेरी पुरानी किताब के अंदर एक ताजा फूल मिला। हालांकि वो किताब 10 साल से बंद थी। फूल के साथ एक पर्ची थी। ये वही खुशबू है जिसे तुमने कभी मेरी आखिरी मुलाकात में पहचाना था। मैंने सुबह किताबों की अलमारी साफ करने का फैसला किया। एक पुरानी किताब निकाली। इस किताब को मैंने शायद 10 साल से नहीं खोला था। जैसे ही किताब खोली, एक फूल मेरी गोद में आ गिरा। मैं हैरान रह गया। फूल बालकल ताजा था, इसमें खुशबू थी। 10 साल बंद रहने वाली किताब में ताजा फूल कैसे आ सकता था? मैंने फूल उठाया। इसके नीचे एक छोटी सी पर्ची थी। मैंने खोली। इस पर लिखा था, ये वही खुशबू है जिसे तुमने कभी मेरी आखिरी मुलाकात में पहचाना था। मेरा दिल अचानक तेज धड़कने लगा, क्योंकि मैं जानता था ये खुशबू किसकी थी। मखड़ा पुराने सफ़हों में फूल मिला, फिर तेरा चेहरा याद आया। 10 बरस की खामोशी ने आज मुझे फिर तुझ तक बुलाया। वही खुशबू, वही एहसास, दिल ने फिर तेरा नाम लिया। मैंने किताब दोबारा खोली। फूल के नीचे एक और छोटा सा कागज था। इस पर सिर्फ एक जगह लिखी थी, पुराना
बाग। ये आखिरी मुलाकात जिस साल पहले हम इसी बाग में मिले थे, वो सफेद लिबास पहने हुए थी। उसके हाथ में एक छोटा सा फूल था। मैंने पूछा ये कौन सा फूल है? वो मुस्कुराई। पहचानो। मैंने फूल करीब किया, इसकी खुशबू बहुत नरम थी। मैंने कहा ये खुशबू मैंने पहले कभी नहीं सूंघी। वो हंसकर बोली, तो आज याद रखना। मैंने पूछा क्यों? वो बोली, शायद कल मैं यहाँ ना हूँ। मैं खामोश हो गया। जुदाई इस दिन इसने मुझे बताया था कि उसे दूसरे शहर जाना पड़ेगा। मैंने कहा मैं तुम्हारे साथ चलूंगा। वो बोली, नहीं। मुझे खुद ये सफर करना होगा। मैंने पूछा कब वापस आओगी? इसने कोई जवाब नहीं दिया। सिर्फ वो फूल मेरे हाथ में रख दिया। ऐसे संभाल कर रखना। मैंने कहा ये तो मुरझा जाएगा। वो मुस्कुराई। फूल मर जाता है। याद नहीं। फिर वो चली गई और मैं वो फूल इसी किताब के अंदर रख दिया। मगर मुझे याद नहीं था कि किताब कहाँ चली गई। आज अब 10 साल बाद वही फूल मेरे सामने था। ताजा खुशबूदार, जैसे वक्त ने उसे छुआ ही न हो। मैंने पर्ची दोबारा पढ़ी। ये वही खुशबू है जिसे तुमने कभी मेरी आखिरी मुलाकात में पहचाना था। नीचे एक और जुमला था, अगर तुम्हें खुशबू याद है तो रास्ता भी याद होगा। मैंने किताब बंद की और फौरन पुराने बाग की तरफ चल पड़ा। हीर पुराना बाग। बाग पहले से बहुत बदल गया था। दरख्त बड़े हो चुके थे। रास्ते नए बन गए थे। मगर एक चीज वही थी, वो पुरानी बेंच। मैं जिसके करीब गया, वहाँ एक छोटा सा नवा रखा था। मैंने खोला, अंदर एक खत था। मैंने पढ़ा, अगर तुम यहाँ तक पहुँच गए हो तो मुझे यकीन है तुमने मुझे भुलाया नहीं। मेरी आंखों में आंसू आ गए। खत के आखिर में लिखा था, मुझे 80 बाग के दूसरे दरवाजे पर तलाश करना। मैं दूसरे दरवाजे की तरफ गया। वहाँ एक औरत खड़ी थी। मेरा कदम रुक गया। वो मरी। वो थी 10 साल बाद। वही आंखें, वही मुस्कुराहट। बस चेहरे पर मक्की कुछ खामोशियाँ थी। इसने आहिस्ता से पूछा, फूल मिल गया। मैंने उसे दिखाया। ये कैसे? वो मुस्कुराई। मैंने किताब तुम्हारे घर वापस पहुंचाई थी। वो फूल जो 10 साल बाद किताब में मिला। आज सुबह मेरी पुरानी किताब के अंदर एक ताजा फूल मिला। हालांकि वो किताब 10 साल से बंद थी। फूल के साथ एक पर्ची थी। ये वही खुशबू है जिसे तुमने कभी मेरी आखिरी मुलाकात में पहचाना था। मैंने सुबह किताबों की अलमारी साफ करने का फैसला किया। एक पुरानी किताब निकाली। इस किताब को मैंने शायद 10 साल से नहीं खोला था। जैसे ही किताब खोली, एक फूल मेरी गोद में आ गिरा। मैं हैरान रह गया। फूल बालकल ताजा था। इसमें खुशबू थी
ताजा फूल कैसे आ सकता था। मैंने फूल उठाया, इसके नीचे एक छोटी सी पर्ची थी, मैंने खोली, इस पर लिखा था ये वही खुशबू है जिसे तुमने कभी मेरी आखिरी मुलाकात में पहचाना था। मेरा दिल अचानक तेज धड़कने लगा, क्योंकि मैं जानता था ये खुशबू किसकी थी। मखड़ा पुराने सफ़हों में फूल मिला, फिर तेरा चेहरा याद आया। जिस बरस की खामोशी ने आज मुझे फिर तुझ तक बुलाया। वही खुशबू, वही एहसास, दिल ने फिर तेरा नाम लिया। मैंने किताब दोबारा खोली, फूल के नीचे एक और छोटा सा कागज था, इस पर सिर्फ एक जगह लिखी थी, पुराना बाग। हे आखिरी मुलाकात, जिस साल पहले हम इसी बाग में मिले थे। वो सफेद लिबास पहने हुए थी, उसके हाथ में एक छोटा सा फूल था। मैंने पूछा ये कौन सा फूल है, वो मुस्कुराई, पहचानो। मैंने फूल करीब किया, इसकी खुशबू बहुत नरम थी। मैंने कहा ये खुशबू मैंने पहले कभी नहीं सूंघी। वो हंसकर बोली, तो आज याद रखना। मैंने पूछा क्यों, वो बोली, शायद कल मैं यहाँ ना हूँ। मैं खामोश हो गया। जुदाई इस दिन इसने मुझे बताया था कि उसे दूसरे शहर जाना पड़ेगा। मैंने कहा मैं तुम्हारे साथ चलूंगा। वो बोली, नहीं। मुझे खुद ये सफर करना होगा। मैंने पूछा कब वापस आओगी। इसने कोई जवाब नहीं दिया, सिर्फ वो फूल मेरे हाथ में रख दिया। ऐसे संभाल कर रखना। मैंने कहा ये तो मुरझा जाएगा। वो मुस्कुराई, फूल मुरझा जाता है, याद नहीं। फिर वो चली गई और मैं वो फूल इसी किताब के अंदर रख दिया। मगर मुझे याद नहीं था कि किताब कहाँ चली गई। आज अब 10 साल बाद वही फूल मेरे सामने था, ताजा, खुशबूदार, जैसे वक्त ने उसे छुआ ही न हो। मैंने पर्ची दोबारा पढ़ी, ये वही खुशबू है जिसे तुमने कभी मेरी आखिरी मुलाकात में पहचाना था। नीचे एक और जुमला था, अगर तुम्हें खुशबू याद है तो रास्ता भी याद होगा। मैंने किताब बंद की और फौरन पुराने बाग की तरफ चल पड़ा। हीर पुराना बाग, बाग पहले से बहुत बदल गया था। दरख्त बड़े हो चुके थे, रास्ते नए बन गए थे, मगर एक चीज वही थी। वो पुरानी बेंच, मैं इसके करीब गया। वहाँ एक छोटा सा नंबर रखा था। मैंने खोला, अंदर एक खत था। मैंने पढ़ा, अगर तुम यहाँ तक पहुँच गए हो, तुम मुझे यकीन है तुमने मुझे भुलाया नहीं। मेरी आंखों में आंसू आ गए। खत के आखिर में लिखा था, मुझे 80 बाग के दूसरे दरवाजे पर तलाश करना। मैं दूसरे दरवाजे की तरफ गया। वहाँ एक औरत खड़ी थी, मेरा कदम रुक गया। वो मड़ी, वो थी 10 साल बाद, वही आंखें, वही मुस्कुराहट, बस चेहरे पर मक्की कुछ खामोशियाँ थी। इसने आहिस्ता से पूछा, फूल मिल गया। मैंने उसे दिखाया। ये कैसे? वो मुस्कुराई। मैंने किताब तुम्हारे घर वापस पहुंचाई थी। वो फूल जो 10 साल बाद
किताब में मिला। आज सुबह मेरी पुरानी किताब के अंदर एक ताजा फूल मिला। हालांकि वो किताब 10 साल से बंद थी। फूल के साथ एक पर्ची थी। ये वही खुशबू है जिसे तुमने कभी मेरी आखिरी मुलाकात में पहचाना था। मैंने सुबह किताबों की अलमारी साफ करने का फैसला किया। एक पुरानी किताब निकाली। इस किताब को मैंने शायद 10 साल से नहीं खोला था। जैसे ही किताब खोली एक फूल मेरी गोद में आ गिरा। मैं हैरान रह गया। फूल बालकल ताजा था। इसमें खुशबू थी 10 साल बंद रहने वाली किताब में ताजा फूल कैसे आ सकता था। मैंने फूल उठाया। इसके नीचे एक छोटी सी पर्ची थी। मैंने खोली। इस पर लिखा था, ये वही खुशबू है जिसे तुमने कभी मेरी आखिरी मुलाकात में पहचाना था। मेरा दिल अचानक तेज धड़कने लगा, क्योंकि मैं जानता था ये खुशबू किसकी थी। मखड़ा पुराने सफ़हों में फूल मिला, फिर तेरा चेहरा याद आया। 10 बरस की खामोशी ने आज मुझे फिर तुझ तक बुलाया। वही खुशबू, वही एहसास, दिल ने फिर तेरा नाम लिया। मैंने किताब दोबारा खोली। फूल के नीचे एक और छोटा सा कागज था। इस पर सिर्फ एक जगह लिखी थी, पुराना बाग। हे आखिरी मुलाकात 10 साल पहले हम इसी बाग में मिले थे। वो सफेद लिबास पहने हुए थी। उसके हाथ में एक छोटा सा फूल था। मैंने पूछा, ये कौन सा फूल है? वो मुस्कुराई। पहचानो। मैंने फूल करीब किया, इसकी खुशबू बहुत नरम थी। मैंने कहा, ये खुशबू मैंने पहले कभी नहीं सूंघी। वो हंसकर बोली, तो आज याद रखना। मैंने पूछा क्यों? वो बोली, शायद कल मैं यहाँ ना हूँ। मैं खामोश हो गया। जुदाई इस दिन इसने मुझे बताया था कि उसे दूसरे शहर जाना पड़ेगा। मैंने कहा, मैं तुम्हारे साथ चलूंगा। वो बोली, नहीं। मुझे खुद ये सफर करना होगा। मैंने पूछा, कब वापस आओगी? इसने कोई जवाब नहीं दिया। सिर्फ वो फूल मेरे हाथ में रख दिया। ऐसे संभाल कर रखना। मैंने कहा, ये तो मुरझा जाएगा। वो मुस्कुराई। फूल मर जाता है। याद नहीं। फिर वो चली गई। और मैं वो फूल